हेलो गाइस, वेलकम टू चैनल ऑफ डिजिकॉन। आज हम जो एप्लीकेशन परफॉर्म करेंगे उसमें हम कम्युनिकेशन करवाएंगे एक डेनफॉस MCX060 प्रोग्रामेबल कंट्रोलर और डेनफॉस ड्राइव FC101 के बीच में। यहाँ पर हमने जो टर्मिनल यूज़ किया है वो है 12 और 18 स्टार्ट स्टॉप के लिए। वही 2 रिले भी यूज़ किए हैं रन और ट्रिप के लिए। वही हमने यहाँ पे मोड बस कम्युनिकेशन करवाएंगे। तो उसके लिए जो RS485 इंटरफेस के लिए जो टर्मिनल यूज़ होंगे वो है 61, 68 और 69। हम यहाँ पर 68 और 69 यूज़ करेंगे, पॉजिटिव और नेगेटिव। वही ये है पैरामीटर्स जो कि हम ड्राइव के अंदर कॉन्फ़िगर करेंगे MCX060 प्रोग्रामेबल कंट्रोलर के साथ कम्युनिकेशन करवाने के लिए। हमने यहाँ पे जो एड्रेस सिलेक्ट किया है मोड बस का वो है 1 और प्रोटोकॉल मोड बस RTU। वही जो बोर्ड रेट है वो है 19200, जिसके लिए हम वैल्यू 3 ड्राइव के अंदर सेट करेंगे। और 8-32 जो कि इवन पैरिटी 1 स्टॉप बिट है, उसके लिए हम वैल्यू 0 सेट करेंगे ड्राइव के अंदर। तो ये है वायरिंग सेटअप बिटवीन ड्राइव और MCX060। ये है कम्युनिकेशन पोर्ट 68 और 69। 68 पॉजिटिव है, वही 69 नेगेटिव। इसके अलावा कंट्रोल टर्मिनल्स, इसके नीचे मेन सप्लाई, और ये है रिले 2 और रिले 1। रिले 1 जो कि हमारा रन कमांड के लिए है, रन टू कंट्रोलर। वही रिले 2 जो कि ट्रिप के लिए है। रिले 1 यहाँ पर डिजिटल इनपुट 1 से कमांड मिल रहा है रन के लिए। वही ट्रिप के लिए डिजिटल इनपुट 2 से कमांड मिल रहा है। और ये है MCX060। यहाँ पर कम्युनिकेशन पोर्ट D+ एंड D-। ये है 24 वोल्ट सप्लाई MCX060 के लिए। और ऊपर की ओर है कॉमन डिजिटल इनपुट 1 और डिजिटल इनपुट 2। और अब हम पैरामीटर कॉन्फ़िगर करेंगे MCX060 को कम्युनिकेट करने के लिए ड्राइव के साथ। सो 2 बार मेन्यू बटन दबाकर हम पैरामीटर ग्रुप 5 में जाएंगे। ओके दबाकर पैरामीटर नंबर 5-4 जो कि रिले फंक्शन है, यहाँ सेटअप 0 में हम 5 सेट करेंगे ड्राइव रनिंग के लिए। वही सेटअप 1 में 9 सेट करेंगे ट्रिप के लिए। अब बैक बटन दबाकर हम पैरामीटर ग्रुप 8 में जाएंगे जो कि कम्युनिकेशन एंड ऑप्शंस के लिए है पैरामीटर्स। FC पोर्ट सेटिंग, यहाँ पर 8-30 जो प्रोटोकॉल है वो हम मोड बस यूज़ कर रहे हैं, इसलिए हम मोड बस सेट करेंगे। एड्रेस हमारा 1 है, बोर्ड रेट 19200 और पैरिटी इवन पैरिटी। तो सारे पैरामीटर सेट करने के बाद यहाँ पर VFD और कंट्रोलर के बीच में कम्युनिकेशन हो चुका है। अब हम जो भी प्रोग्राम होगा हमारा वो हम कंट्रोलर के अंदर कॉन्फ़िगर करके रन मोड में ले सकते हैं। सो ये है कंट्रोलर डिस्प्ले। सो ये था हमारा वीडियो, कम्युनिकेशन बिटवीन कंट्रोलर एंड VFD FC101। थैंक यू सो मच।